दोस्तों ये शिकारी लड़का एक बड़े से गड्ढे को खोदता है जिसमें ये एक पक्षी को पकड़ने वाला है। गड्ढे के बगल ये एक डिब्बा रख देता है और उससे एक लकड़ी को लगा देता है जिससे जैसे ही कोई पक्षी आए वह इसमें फंस जाए। वह ऐसा बना के उसमें कुछ फल के दाने रख देता है और वहाँ से चला जाता है। कुछ देर बाद जब वह लड़का वापस आता है तो इसमें एक पक्षी फंस गया था। आखिर अंदर क्या फंसा था उसे जानने से पहले अगर आप कसम देने वाले यूट्यूबर को चप्पल से मारना चाहते हो तो वीडियो को लाइक करो। उस गड्ढे में एक तोता फंस गया था जिसे ये लड़का थोड़े से फल खिला के उड़ने के लिए छोड़ देता है।